फ्रेंड्स, हाउ आर यू? वेलकम टू माय शो। फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे आप माइक्रोवेव में रोटी बना सकते हो। आइए जल्दी से बनाना स्टार्ट कर देते हैं। लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम माइक्रोवेव को प्रीहीट कर लेंगे। हम इसे सिर्फ 1 मिनट के लिए प्रीहीट करेंगे। फ्रेंड्स, ये सैमसंग का माइक्रोवेव है। इसमें एक फास्ट प्रीहीट का ऑप्शन है। ये सभी माइक्रोवेव्स में होता है। आप इसे क्लिक कर दीजिएगा और स्टार्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, हमारा माइक्रोवेव प्रीहीट हो गया है। प्रीहीट होने में माइक्रोवेव ने 2 मिनट्स का टाइम लिया। अब हम माइक्रोवेव को खोलेंगे। बेली हुई रोटी को हम ग्लास पर रखेंगे। माइक्रोवेव को बंद करेंगे। अब माइक्रोवेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। 300 वोल्ट पावर सेट करेंगे और 1 मिनट का टाइम सेट करेंगे और स्टार्ट पर क्लिक कर देंगे। 1 मिनट हो गया है। अब हम अपनी रोटी को पलट देंगे। माइक्रोवेव ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। 450 वोल्ट पावर पर 1 मिनट का टाइम सेट करेंगे और स्टार्ट पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी रोटी फुली स्टार्ट हो गई है। गाइस, बीच बीच में हम रोटी को चेक करते रहेंगे। हम स्टोव पर क्लिक करेंगे और अपनी रोटी को चेक करते रहेंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट है। अब हम माइक्रोवेव को फिर से स्टार्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, हमारी रोटी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे माइक्रोवेव से बाहर निकालेंगे।